कौन सी गाड़ी इस लोहे की ट्रम्प में टकराकर अपनी जान गंवा देगी? चलो देखते हैं। मुझे तो लगता है कि यही वो ट्रक है जो कि लोहे की ट्रम्प से टकराकर अपनी जान गंवा देगी। चलो देखते हैं, लेकिन देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो।